दोस्तों, तेनालीराम जी की कहानियों की सीरीज लाने के पीछे सबसे बड़ी वजह ये है कि बचपन से उनकी कहानियाँ किस्से किताबों में पढ़ पढ़ कर ही मैं बड़ा हुआ हूँ। तो क्यों ना आपको भी सुनाई जाए। तो अगर आप भी इनकी कहानियों से प्रभावित हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पर कहानियाँ लगातार आती रहेंगी। और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना, क्योंकि ये घंटी ही तो आपको बताएगी कि नई कहानी आ गई है। चलो दोस्तों, तो आज की कहानी की शुरुआत करते हैं। आज की कहानी का शीर्षक है तेनालीराम और महाराज की खांसी। तो दोस्तों, आप सब तो जानते ही हैं कि कैसे अपनी बुद्धिमानी से महाराज को प्रभावित कर कर तेनालीराम जी उनके दरबार में उनके मुख्य सलाहकार बन जाते हैं। ये हमने अब तक जाना है। तो अब जब वो मुख्य सलाहकार बन गए, उनकी दोस्ती महाराज से हो गई, क्योंकि अपना बहुत ही खास मित्र मानते थे महाराज उनको। तो उनके बीच में कुछ किस्से, कुछ हंसी मजाक तो चलता ही रहता था, टांग खिंचाई भी होती थी। तो ऐसा ही एक किस्सा ये है। सर्दियों का मौसम था। मौसम की मार विजयनगर की प्रजा जुखाम के रूप में झेल रही थी। राजा कृष्णदेव राय भी इससे बच ना सके और उन्हें भी जुखाम हो गया। नाक बहने के साथ साथ खांसी से भी उनका बुरा हाल था। राजवैद्य बुलाए गए। राजवैद्य ने महाराज को औषधि दी और परहेज करने का परामर्श दिया। अचार, दही और खट्टे खाद्य पदार्थ खाने की महाराज को मनाही थी, किंतु महाराज कहाँ मानने वाले थे। उन्होंने सारी चीज़ें खाना जारी रखा। अब महाराज को कौन समझाता। सब निवेदन करके हार गए, किंतु राजा ने किसी की ना सुनी। इस कारण उनकी तबीयत बिगड़ती रही। हार कर राज्य, वैद्य और दरबार के मंत्री तेनालीराम के पास गए और उन्हें समस्या बताते हुए महाराज को किसी तरह समझाने का निवेदन किया। तेनालीराम शाम को महाराज के पास पहुँचे और उन्हें एक औषधि देते हुए बोले, महाराज, आपकी जुखाम और खांसी ठीक करने के लिए मैं एक औषधि लेकर आया हूँ। इस औषधि के साथ आपको परहेज करने की कोई आवश्यकता नहीं है। आप जो चाहे खा सकते हैं। अरे वाह! क्या इसके साथ मैं अचार, दही और खट्टी चीज़ें भी खा सकता हूँ? महाराज ने चहकते हुए पूछा। जी महाराज, तेनालीराम बोले। महाराज बहुत प्रसन्न हुए और उस दिन के बाद से और ज़्यादा अचार, दही, खट्टी चीज़ें खाने लगे। फलस्वरूप उनका स्वास्थ्य और खराब होने लगा। एक सप्ताह बाद जब तेनालीराम उनके पास पहुँचे और उनका हालचाल पूछा, तो वे बोले, तेनाली, हमारा स्वास्थ्य तो अब पहले से भी अधिक खराब हो गया है। जुखाम ज्यों का त्यों है, खांसी भी बनी हुई है। कोई बात नहीं महाराज, आप वह औषधि खाते रहिए, इससे आपको 3 लाभ होंगे। तेनालीराम बोले। महाराज ने चौंकते हुए पूछा, कौन से 3 लाभ? पहला ये कि राजमहल में कभी चोरी नहीं होगी। दूसरा ये कि कभी कोई कुत्ता आपको तंग नहीं करेगा। और तीसरा ये कि आपको बूढ़ा होने का कोई भय नहीं रहेगा। तेनालीराम ने उत्तर दिया। ये क्या बात हुई? हमारे जुखाम और खांसी से चोर, कुत्ते और बुढ़ापे का क्या संबंध? संबंध है महाराज। यदि आप यूं ही खट्टी चीज़ें खाते रहेंगे तो दिन रात खांसते रहेंगे। आपकी खांसी की आवाज़ सुनकर चोर सोचेगा कि आप जाग रहे हैं और कभी चोरी के उद्देश्य से राजमहल में घुसने का प्रयास ही नहीं करेगा। तेनालीराम मुस्कुराते हुए बोले। और कुत्ते हमें क्यों तंग नहीं करेंगे? महाराज ने पूछा। जुखाम खांसी से आपका स्वास्थ्य लगातार गिरता चला जाएगा। तब आप इतने कमज़ोर हो जाएंगे कि बिना लाठी चल नहीं पाएंगे। जब कुत्ता आपको लाठी के साथ देखेगा तो डर के मारे कभी आपके पास भी नहीं फटकेगा। और बूढ़े होने के भय के बारे में तुम्हारा क्या कहना है? महाराज, आप हमेशा बीमार रहेंगे तो कभी बूढ़े नहीं होंगे, क्योंकि आप युवावस्था में ही मर जाएंगे। इसलिए कभी आपको बूढ़ा होने का भय नहीं रहेगा। टेढ़े तरीके से ही सही महाराज को वास्तविकता का दर्पण दिखाने के बाद तेनालीराम बोले, इसलिए महाराज, मेरा कहा मानिए। कुछ दिनों के लिए अचार, दही और खट्टी चीज़ों से किनारा कर लीजिए। स्वस्थ होने के बाद फिर जो मन करे खाइए। राजा कृष्णदेव राय
तेनालीराम की बात समझ गए। उन्होंने खट्टे खाद्य पदार्थों से परहेज कर लिया और कुछ ही दिनों में वे पूरी तरह से स्वस्थ हो गए। दोस्तों, आपको कहानी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, और चैनल तो सब्सक्राइब करना ही है ना। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में एक बहुत ही रोचक कहानी के साथ।